हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त हेमंत। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इस अकाई कंपनी के टीवी को रिपेयर करने वाले हैं। तो इसमें नो साउंड का फॉल्ट है दोस्तों। इस टीवी में साउंड नहीं आ रहा है। तो जो साउंड का प्रॉब्लम है उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप तरीके से रिपेयर करते हैं, पूरा डिटेल इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जिसको देखने के बाद आप किसी भी कंपनी के टीवी में साउंड प्रॉब्लम में नहीं फंसोगे। कैसे चेक करते हैं, कैसे फॉल्ट को फाइंड करते हैं, पूरा डिटेल्स इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऑडियो वीडियो लीड यहाँ पर लगा देते हैं। पहले ये कंफर्म कर लेना है आपका जो DTH या ऑडियो वीडियो जो लीड है वो सही हो। अगर उनमें फॉल्ट रहेगा तो आप टीवी को बनाते हुए थक जाओगे। तो ये आप पहले कंफर्म कर लीजिए कि टीवी में आपका फॉल्ट है या DTH रिसीवर में या ऑडियो वीडियो लीड इसका ख़राब तो नहीं है। तो इस तरह से देखिए दोस्तों, टीवी का हमने साउंड फुल कर दिया, DTH रिसीवर का साउंड भी फुल कर दिया, फिर भी इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। तो अगला स्टेप रहेगा हमारा, इसको कैसे फॉल्ट को फाइंड करते हैं। तो चलिए, टीवी को हमने ऑलरेडी खोल दिया है। अब हम इसको यहाँ पर देखते हैं कि वोल्टेज इस टीवी में कितना आ रहा है। लेकिन वोल्टेज को चेक करने से पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर ये जो स्पीकर्स हैं इनको चेक कर लेना है। कई बार दोस्तों स्पीकर्स ख़राब हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा स्पीकर्स ख़राब होते रहते हैं। और ये जो वायर हैं, स्पीकर के साथ जो वायर लगे हैं, इनकी भी कंटिन्यूटी आपको चेक कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर ये 8 ओम और 15 वाट का स्पीकर लगा हुआ है। तो इसकी कंटिन्यूटी हम चेक कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पर ये 7 ओम्स के करीब दिख रहा है। 8 ओम्स का स्पीकर है, ठीक है, इसका रीडिंग आ रहा है। 8 ओम का स्पीकर है तो दोस्तों बहुत ज़्यादा रीडिंग भी नहीं आना चाहिए। 8 ओम है तो 15-20 ओम्स ऐसे बताएगा तो भी आपका साउंड में प्रॉब्लम आएगा। या यहाँ पर 0 ओम्स दिखाएगा तो इसका जो कॉइल है वो अंदर से शॉर्ट है। तो इसका भी आपको ध्यान रखना है, नहीं तो साउंड प्रॉब्लम आपका स्पीकर में ही रुक जाएगा। तो दोनों स्पीकर यहाँ पर सही है दोस्तों। अब देखिए, यहाँ पर IC लगा हुआ है 7297 या 7266। ये 2 IC लगते हैं यहाँ पर इस अकाई टीवी में, वीडियोकॉन सेंसुरी अकाई में, और दोनों एक दूसरे की जगह पे लगते हैं। सेम IC है, बस नंबर का डिफरेंस है। इसमें बड़े साइज़ में और छोटे साइज़ में दोनों तरह के IC आते हैं, 7297 और 7266 दोनों में। तो दोनों सेम IC है, दोनों का डेटा सेम है। तो यहाँ पर सप्लाई हम सबसे पहले चेक करते हैं। यहाँ पर देखिए 24 वोल्ट के करीब यहाँ पर सप्लाई मिल रहा है, 23 वोल्ट मिल रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो पिन है, कहाँ पर कितने वोल्ट मिलते हैं, कौन सा आउटपुट पिन है, इसको आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर 4 वायर दिए गए हैं स्पीकर के लिए, 4 आउटपुट पिन्स दिए गए हैं, 2 लेफ़्ट स्पीकर और 2 राइट स्पीकर, यानी लेफ़्ट चैनल और राइट चैनल के लिए। तो यहाँ पर एक चैनल के लिए है यहाँ पर। तो देखिए, यहाँ पर सप्लाई हमें मिल रहा है, इसके इनपुट पर सप्लाई मिल रहा है। इसका सप्लाई आता है पिन नंबर 3 और 13 पर। लेफ़्ट चैनल राइट चैनल दोनों चैनल्स के लिए पिन 3 और 13 पर सप्लाई हमें मिल रहा है। और उसके बाद यहाँ पर आउटपुट जो पिन्स हैं वहाँ पर देखिए कोई भी सप्लाई नहीं मिल रहा है। पिन नंबर 1 और 2 आउटपुट पिन है इसकी, एक चैनल के लिए यहाँ पर कोई भी सप्लाई नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो इनपुट हमें सप्लाई मिल रहा है उसके आधे वोल्ट यहाँ पर मिलने चाहिए, जो नहीं मिल रहा है। तो उसका क्या कारण हो सकता है, या तो IC ख़राब हो सकता है या कहीं पे शॉर्टिंग हो सकता है। और दूसरे चैनल पर देखिए पिन नंबर 14 और 15 ये है एक और चैनल के लिए सप्लाई। यहाँ पर भी वोल्टेज बहुत कम मिल रहा है, 1 वोल्ट के करीब मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए 4 यहाँ पर जीनर आपको देखने को मिलेंगे दोनों साइड पे, लेफ़्ट चैनल के लिए 2 और राइट चैनल के लिए 2। तो ये कई बार शॉर्ट हो जाते हैं। तो देखिए, यहाँ पर शॉर्टिंग तो यहाँ पर दिखा रहा है, तो एक चैनल शॉर्ट है या दोनों चैनल्स के जीनर शॉर्ट है, इसको हम चेक करेंगे। लेकिन यहाँ पर शॉर्टिंग दिखा रहा है, इसके कारण से भी दोस्तों वोल्टेज आउट जो नहीं बता रहे हैं, वोल्टेज नहीं बता रहे हैं, हो सकता है इसके वजह से हो। तो पहले हमें वोल्टेज को सही करने के लिए पहले ये जीनर को बाहर निकाल देते हैं।
ये जो 4 जीनर हैं दोस्तों, उनको आप बाहर निकाल के चेक कर सकते हैं। कंफर्म यही होगा, जब बाहर निकलेगा तब। तो जो भी शॉर्ट हो, रीडिंग सही नहीं है, उनको आप चेंज कर दीजिए। नहीं तो यहाँ पर ये शॉर्ट होंगे तो ग्राउंड के साथ ये शॉर्ट हो जाते हैं, तो वोल्टेज को ये ड्रॉप कर देंगे, साउंड नहीं आएगा। तो एक समस्या इसमें ये आता है। इसके जीनर यहाँ पर दिए गए हैं प्रोटेक्शन के लिए, जीनर दिए गए हैं, अच्छी बात है। अगर जीनर शॉर्ट हो जा रहे हैं, अगर आईसी कई बार शॉर्ट हो गया तो पूरे के पूरे वोल्टेज ये स्पीकर के लिए दे देते हैं, तो स्पीकर ख़राब हो सकता है। इसलिए यहाँ पर जीनर लगाया गया है प्रोटेक्शन के लिए। तो यहाँ पर ज़्यादा वोल्टेज नहीं बनेंगे। 12 वोल्ट के यहाँ पर जीनर लगे हैं, 24 वोल्ट इसमें सप्लाई आ रहा है, तो 12 वोल्ट सप्लाई यहाँ से आउट होगा स्पीकर के लिए। तो 12 वोल्ट से ज़्यादा वोल्टेज ना बने, तो यहाँ पर जीनर दिया गया। तो देखिए एक साइड से कोई रीडिंग नहीं है और एक साइड से इसका रीडिंग आ रहा है। इसका मतलब ये वाला जीनर हमारा सही है। और दूसरा जीनर हम देख लेते हैं। एक साइड का एक जीनर सही है और एक उसी साइड का दूसरा जीनर यहाँ पर शॉर्ट दिखा रहा है। दोनों साइड से जीरो कंटिन्यूटी और बीप बज रहा है, तो ये शॉर्ट है दोस्तों। तो इसको हम चेंज कर देंगे। तो इस तरह के जीनर दोस्तों सभी सेट्स में नहीं होते हैं। ये वीडियोकॉन सेंसुई इकाई में प्रोटेक्शन के लिए इसमें दिया गया है, और चाइनीज़ में तो ये नहीं दिया जाता। ये देखिए जीनर चेंज करने के बाद भी कोई भी साउंड यहाँ पर स्पीकर से नहीं आ रहा है। तो इसमें और भी कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं, उसको हम देखते हैं। तो अभी फिर से एक बार वोल्टेज चेक कर लेते हैं, कितने वोल्टेज कहाँ पर आ रहे हैं। तो वोल्टेज से ही हमें पता चलेगा। यहाँ पर देखिए पिन नंबर 3 और 13 पर इनपुट वोल्टेज हमें मिल रहे हैं, और आउटपुट वोल्टेज ये देखिए इस चैनल पर बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं, और इस चैनल पर देखिए 2.1 वोल्ट आ रहे हैं। तो इससे दोस्तों स्पीकर से आवाज़ नहीं आएगा, वोल्टेज इसका सही नहीं आ रहा है। तो इसका कारण यही है दोस्तों, यहाँ पर शॉर्टिंग था, उसको क्लियर कर दिया। अब भी यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है। इस आईसी पर सप्लाई मिल रहा है 24 वोल्ट, लेकिन आउटपुट में हमें यहाँ पर 12 वोल्ट मिलना चाहिए इन पिंस पर। अगर ये नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब है कि आईसी हमारा ख़राब है, आईसी को हमें चेंज करना पड़ेगा। तो शॉर्टिंग तो हमने क्लियर कर दिया, अब आईसी को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आउटपुट में वोल्टेज ये नहीं निकाल रहा है। और दूसरा इसको चेक करने का तरीका ये है आईसी ख़राब है या नहीं। यहाँ पर इसका जो इनपुट पिन है, साउंड सिग्नल इनपुट पिन आ रहा है, वहाँ पर ऑडियो सिग्नल क्लिक देखिए। जैसे यहाँ पर देखिए इस पिन को हम पहले ओपन कर देते हैं, जैसे कि ये साउंड सिग्नल आ रहा है। इनपुट पिन, पिन नंबर इसका 7 और नहीं, पिन नंबर इसका 4 और 12 इनपुट सिग्नल है। यहाँ पर उस पिन को इस तरह से देखिए ओपन कर दीजिए। ओपन करने के बाद वहाँ पर उस आईसी को क्लिक दीजिए। देखिए दोनों साइड के हमने यहाँ पर ये जो पिन है इसको ओपन कर रहे हैं। अब यहाँ पर टीवी को ऑन करने के बाद यहाँ से चिमटी से वहाँ पर टच करना है, और चिमटी से जैसे हम टच करेंगे तो वहाँ से ऑडियो सिग्नल पास होना चाहिए, आपके स्पीकर में आना चाहिए। अगर स्पीकर में आता है तो इसका मतलब ये है कि आपका आईसी सही काम कर रहा है, और आपका फॉल्ट जो है मेन आईसी प्रोसेसर में है, वहाँ से ये इसका साउंड सिग्नल नहीं आ रहा है। और यहाँ पर इस तरह से ऑडियो क्लिक देने पर स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो उसका मतलब है कि आपका आईसी एम्पलीफायर जो है वो ख़राब है या फिर स्पीकर ख़राब है। ये देखिए यहाँ पर हमने सिग्नल भी दे दिया क्लिक करके। ये अगर क्लिक नहीं आपको मिलता है, क्लिक करने के बाद भी ऑडियो नहीं मिल रहा है और वोल्टेज बाकी सही है, वोल्टेज पूरे आ रहे हैं सभी जगह पे, जो इनपुट आ रहा है उससे आउटपुट वोल्टेज स्पीकर के लिए निकल रहे हैं, लेकिन ऑडियो क्लिक देने पर वहाँ पर साउंड नहीं आ रहा है। तो आपको आईसी चेंज करके देखना है। ये देखिए 7266 यहाँ पर आईसी लगा हुआ है, यहाँ पर 7297 भी लगता है, और दोनों सेम आईसी हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी आप यहाँ पर लगा सकते हो।
सिर्फ नंबर का फ़र्क है। इसमें छोटे और बड़े दोनों साइज़ के आते हैं, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। तो जल्दी से हम यहाँ पे 7297 लगाते हैं। देखिए इसकी जगह पर 7266 की जगह पे 7297 लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सेम आईसी है। तो चलिए दोस्तों जल्दी से हम आईसी को फिट कर देते हैं और उसके बाद फिर से आपको पूरे वोल्टेज डिटेल्स बताएंगे। तो इसी तरीके से दोस्तों आप चेक कर सकते हो कि आपका फॉल्ट प्रोसेसर में है कि मेन आईसी में है या साउंड आईसी में है। ये देखिए यहाँ पर जो इनपुट सिग्नल मिल रहा है पिन नंबर 3 और 13 पर, उससे आधे वोल्ट यहाँ पर लगभग 11 वोल्ट 23 वोल्ट मिल रहे हैं हमें। तो 11 वोल्ट यहाँ पर हमें आउटपुट में सप्लाई मिल गया है। देखिए इस चैनल पर, इस आउटपुट पिन्स पर हमें 11 वोल्ट सप्लाई मिल गया है। और इस साइड के चैनल पर देखिए यहाँ पर भी हमें 11 वोल्ट सप्लाई मिल गया है दोनों पिन्स पर। तो जितना हमें साउंड आईसी पर इनपुट सप्लाई मिल रहा है, उससे आधा वोल्ट हमें आउटपुट में मिल रहा है, स्पीकर के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों ये वोल्टेज अगर सही है तो 90% आपका आईसी सही होता है। और हम आपको यहाँ पर ऑडियो एक बार क्लिक करके भी दिखा देंगे। अब ऑन कंडीशन में यहाँ पर देखिए इस तरह से आप ऑडियो क्लिक देंगे इसके ऑडियो इनपुट पिन पर, जैसे कि पिन नंबर इसका 4 और 12 है ऑडियो इनपुट। तो वहाँ पर क्लिक करेंगे तो स्पीकर से आवाज़ आना चाहिए, स्पीकर से सरसराहट करकराहट की आवाज़ आना चाहिए, यानी कि ये जो क्लिक स्पीकर में आना चाहिए। इसका मतलब ये है कि आपका साउंड एम्पलीफायर ठीक है। अगर ये करकराहट सरसराहट यहाँ से क्लिक आ रहा है फिर भी आपका साउंड नहीं आ रहा है, तो आपका मेन आईसी में प्रॉब्लम है, यानी कि प्रोसेसर में प्रॉब्लम है, वहाँ से साउंड सिग्नल नहीं निकल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप स्टेप बाय स्टेप तरीके से चेक कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से किसी भी तरह के साउंड प्रॉब्लम को आप मिनटों में क्लियर कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पर नए या पुराने हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।